सूखी खांसी। दोस्तों, अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो ये उपाय आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। सूखी खांसी में व्यक्ति को बलगम नहीं आते, लेकिन गले में खराश, जलन और दर्द रहता है। कई बार खांसते खांसते व्यक्ति की पसलियां भी दुखने लगती है। सूखी खांसी आसानी से ठीक नहीं हो पाती, इसलिए व्यक्ति को काफी परेशानी होती है। अगर आपको भी किसी कारण से सूखी खांसी है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। गुनगुने दूध में शहद डालकर पी जाइए। देसी घी में काली मिर्च का पाउडर डालकर थोड़ी थोड़ी देर के बाद ले। तुलसी की पत्तियां का रस और अदरक के रस को शहद में मिलाकर पी जाइए। एक चम्मच अदरक के रस को शहद के साथ मिक्स करके चाटने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। गिलोय तुलसी का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से सूखी खांसी दूर हो सकती है।